क्या आप छींक आने से परेशान हैं? ओके, तो मैं आपको एक ऐसा ट्रीटमेंट बताता हूँ जो बहुत ही शानदार है और विद इन 1 मिनट वो छींक रुक जाएगी। कैसे करना है? अंगूठा लेना है, अंगूठे को यहाँ नोज के नीचे, ठीक है, लिप्स के ऊपर, नोज के नीचे यहाँ पर प्रेस करना है और पूरी आंखों को खोल देना है अच्छे ढंग से। कितना? 1 मिनट के लिए। सिर्फ ये करके देखिए आप, एकदम से छींक बंद हो जाएगी और आप कहेंगे वाह मजा आ गया। इसी प्रकार के छोटे छोटे ट्रीटमेंट, जो इफेक्टिव ट्रीटमेंट को जानने के लिए आप निरोग्यम चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ताकि मैं और अच्छी ऐसी छोटी छोटी टिप्स आपको देता चला जाऊं और आपके जीवन में कुछ अच्छाई और बढ़ोतरी हो सके।